सावधान अति प्रबल वर्षा नहीं जारी है अलर्ट। आज भी अनेक जिले में छेचिब वर्षा 6 जिला को घरू न बाहरिबा को निर्देश। येलो वार्निंग जारी कला पाणीपाग विभाग। छेचिब वर्षा आज भी भिजिब ओडिशा। लगाण वर्षा रे अस्तव्यस्त राज्यवासी। किछि दिन हेबो तुहाकु तुहा वर्षा हाल बेहाल कर सारलाणी। लगाण वर्षा फल रे केउठी नदी नाल पानी घरे पसिलाणी तो केउठी नदी जलस्तर बढ़िलाणी। रास्ता रे आंठुए पानी जमिलाणी। लघुचाप कारणरू समुद्र अशांत थिबारु समुद्र कुड़िया तथा उपकूल अंचल रे बसवास करुथिबा लोकंकु सतर्क रहिबाको निर्देश मध्य दिया जायछि। सेपटे राज्य रे 3 दिन धरी वर्षा लागी रहिछि। ट्विन सिटी रे वर्षा छाड़िबार ना धरु नाही। गतकाली राति रे लगाण वर्षा फल रे पुरी सहर रे आंठुए पानी रास्ता रे छिड़ा होइतिला। तेबे आज मध्य लगाण वर्षा नहीं 11 जिला को येलो अलर्ट जारी होइछि। केन्दुझर, मयूरभंज, देवगढ़, अनुगुल, संबलपुर, झारसुगुड़ा, सुंदरगढ़, नुआपड़ा, कंधमाल, कलाहांडी, नवरंगपुर रे प्रबल वर्षार संभावना रहिछि। तेबे सेहिपरि गतकाली पई मध्य सतर्क सूचना जारी करिछि पाणीपाग विभाग। 6 जिला को येलो वार्निंग आंचलिक पाणीपाग विभाग तरफ दिया जायछि। केन्दुझर, मयूरभंज, बलांगीर, बरगढ़, नुआपड़ा, सुंदरगढ़ को सतर्क करा जायछि। समुद्र अशांत थिबा कारणरू मत्स्यजीवी माननकु मध्य समुद्र भितर को जिबाको बारण करा जायछि। ब्यूरो रिपोर्ट, सरकार न्यूज।